टाइपराइटर, जिसे हिंदी में डंकन मशीन भी कहा जाता है, का आविष्कार 19वीं सदी में हुआ था। इसका विकास कई वर्षों और अनेक आविष्कारकों के प्रयासों का परिणाम है। टाइपराइटर के विचार की शुरुआत 1714 में हुई, जब ब्रिटिश इंजीनियर हेनरी मिल को एक मशीन के लिए पेटेंट मिला जो कागज पर अक्षर छापने में सक्षम थी। हालांकि इस मशीन का कोई रिकॉर्ड नहीं मिला है। इसके बाद अमेरिकन आविष्कारक विलियम ऑस्टिन बर्ट ने 1829 में टाइपोग्राफर नामक एक मशीन का आविष्कार किया। यह एक प्रारंभिक टाइपराइटर था, लेकिन इसका उपयोग करना बहुत कठिन था और यह व्यावसायिक रूप से सफल नहीं हुआ। इतालवी आविष्कारक पेलेग्रिनो तुर्री ने 1808 में एक ब्लाइंड महिला के लिए एक टाइपराइटर का निर्माण किया। उन्होंने साथ ही कार्बन पेपर का भी आविष्कार किया ताकि टाइपिंग की गई सामग्री को देखा जा सके। टाइपराइटर के विकास में सबसे महत्वपूर्ण नाम क्रिस्टोफर लैथम शोल्स का है। उन्होंने 1868 में अपने दो असिस्टेंट्स कार्लोस ग्लिडो और सैमुअल सुले के द्वारा सफल टाइपराइटर को बनाकर पेटेंट कराया, जिसे बाद में रेमिंगटन कंपनी ने 1873 में व्यावसायिक उत्पादन के लिए अपनाया। शोल्स का टाइपराइटर पहला व्यावसायिक रूप से सफल टाइपराइटर था। शोल्स द्वारा विकसित टाइपराइटर ने ही QWERTY कीबोर्ड लेआउट को लोकप्रिय बनाया, जिसे आज भी कंप्यूटर कीबोर्ड में उपयोग किया जाता है। 1873 में रेमिंगटन कंपनी ने टाइपराइटर का उत्पादन शुरू किया, जिससे टाइपराइटर व्यापक रूप से लोकप्रिय हो गया और विभिन्न व्यवसायों और कार्यालयों में इसका उपयोग शुरू हो गया। रेमिंगटन कंपनी ने एक एडिशनल की को भी इंट्रोड्यूस किया, जो 8 शिफ्ट की। भारत में पहली एजेंसी 1896 में शुरू हुई, जिसने टाइपराइटर बनाने शुरू कर दिया था। 20वीं सदी के अंत में कंप्यूटर और प्रिंटर के आगमन के साथ टाइपराइटर का उपयोग कम हो गया, लेकिन टाइपराइटर ने लेखन और दस्तावेज निर्माण में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और इसकी विरासत आज भी बनी हुई है। टाइपराइटर ने न केवल दस्तावेज तैयार करने की प्रक्रिया को तेज और सटीक बनाया, बल्कि लेखन के क्षेत्र में भी एक क्रांति लाई। वीडियो कैसी लगी उसके लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें और ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोज के लिए चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।